अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब? इंशाल्लाह आप सब अच्छे होंगे। तो ये मैं आज वीडियो डाल रही हूँ, लेकिन मेरे पास कोई रेसिपी नहीं है इसके लिए, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। मुझे सर्दी बुखार है और मैं बना नहीं सकती। तो प्लीज़ मुझे माफ़ करिए। इंशाल्लाह मैं जैसे ही अच्छी हो जाऊँगी तो मैं आपको रेसिपी की वीडियो डाल दूँगी। प्लीज़, सॉरी, जज़ाकल्लाह।